these are the important definitions. Now we will talk about effective atomic number. So let me erase. अब इन सब चीजों को नोट कर लीजिए. द कंसेप्ट ऑफ इफेक्टिव एटॉमिक नंबर इज अ ओल्ड कंसेप्ट एंड इट वॉज गिवन इन ऑर्डर टू एक्सप्लेन द स्टेबिलिटी ऑफ अ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड. किसी भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन करने के लिए इफेक्टिव एटॉमिक नंबर के कंसेप्ट को दिया गया था. इट वॉज बिलीव्ड दैट if a central metal atom of a coordination compound has effective atomic number equal to or nearly equal to the atomic number of the nearest noble gas configuration of the corresponding period of the central metal atom. किसी भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में जो सेंट्रल मेटल एटम है था सेंट्रल मेटल एटम होता है उसका जो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर है वो यदि उसी करस्पोंडिंग पीरियड के नियरेस्ट नोबल गैस कॉन्फिगरेशन के इक्वल आता है या फिर नियरली इक्वल आता है तो ऐसा मानते थे कि वह कोऑर्डिनेशन कंपाउंड उतना स्टेबल है. बट प्रेजेंट सिनेरियो इज दैट वी डू नॉट यूज द कंसेप्ट ऑफ इफेक्टिव एटॉमिक नंबर फॉर रिलेटिंग विद द स्टेबिलिटी ऑफ द कोऑर्डिनेशन कंपाउंड. इफेक्टिव एटॉमिक नंबर को हम एक फॉर्मूले से कैलकुलेट करते हैं. इफेक्टिव एटॉमिक नंबर of central metal atom is equal to atomic number of central metal atom minus oxidation number of central metal atom plus twice of the coordination number. This formula is used for finding the effective atomic number of the central metal atom. Effective atomic number represents the total number of electrons held by the central metal atom at the time of coordinate bond formation with the ligands. As we know that at the time of coordinate bond formation, central metal atom gains some electrons from the ligands. And also the central metal atom loses few electrons. Now, during the coordinate bond formation, there is some electrons which are lost. Hence, there is a decrease in the atomic number. And at the same time, the central metal atom gains some electrons from the ligands in the form of coordination number. So, we can say that there is a net increase in the total number of electrons as well as there is few electrons which are lost from the central metal atom at the time of coordinate bond formation. तो इस बात को explain करने के लिए हम इस formula को use करते हैं कि total number of electrons at the time of coordinate bond formation किसी central metal atom के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं. वी कैन गेट द आइडिया अबाउट इफेक्टिव एटॉमिक नंबर फ्रॉम दिस फॉर्मूला. इफेक्टिव एटॉमिक नंबर इज नंबर पजेस्ड बाय द
atom, central metal atom. It is the total number of electrons possessed by the central metal atom during the time of covalent bond formation. When it gains electrons, plus sign from the ligands, and when it loses some electrons, minus sign, in order to become a positive charge. So this way the total number of electrons, the total number of electrons means the effective atomic number is the total number of electrons held by the central metal atom at the time of coordinate bond formation. So we can calculate effective atomic number with the help of some examples. K4FeCn6, potassium ferrocyanide. If we find the effective atomic number of Fe, here Fe is a central metal atom. Atomic number of Fe is 26 minus oxidation number. Oxidation number is calculated by adding the total number of charge. See, K is having a 4 positive charge, 4 times of plus 1, plus X, plus 6 times of minus 1 is equal to 0. अब चूंकि पूरा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड एक न्यूट्रल है, न्यूट्रल कंपाउंड है, इसलिए हमने इसको इक्वल टू जीरो किया है, तो जो नेट चार्ज है वो आता है प्लस टू. तो Fe पर प्लस टू चार्ज है, यानी कि ऑक्सीडेशन नंबर इसका प्लस टू है. सो इफेक्टिव, दिस इज द ऑक्सीडेशन नंबर. So let's calculate effective atomic number with the help of one example, K4FeCn6. Effective atomic number of Fe. Fe is central metal atom. Atomic number of Fe is 26 minus oxidation number. Oxidation number is calculated by adding the total charge of the species. As we know, K is having possessed the oxidation number of potassium is plus 1 and oxidation number of Cn is minus 1. So we will add up 4 times of plus 1 plus Fe. इसका हमें कैलकुलेट करना है, इसको x मान लेंगे, प्लस 6 टाइम्स ऑफ माइनस 1, एंड इज इक्वल टू इक्वेटेड टू 0, बिकॉज इंटायर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड इज न्यूट्रल, सो इट इज इक्वेटेड टू 0, x इज इक्वल टू प्लस 2. x क्या है? ऑक्सीडेशन नंबर, ऑक्सीडेशन नंबर 2 आया, प्लस 2 टाइम्स ऑफ कोऑर्डिनेशन नंबर. कोऑर्डिनेशन नंबर हमको दिख रहा है Cn होल 6. Cn is a monodentate ligand and hexa-coordinated complexes है, और यहाँ पर coordination number 6 आ रहा है. So the net value is equal to 24 plus 12, yes 36, it is equal to 36, and 36 is the atomic number of nearest noble gas configuration krypton. Hence, it was believed that Fe should be most stable because its effective number is equal to 36. But there is one more complex, K3FeCn6,
we find the effective atomic number of Fe this way. This time, what you will find? It is equal to atomic number of Fe plus minus oxidation number of Fe. Oxidation number will be 3 times of plus 1 plus x plus 6 times of minus 1. It is equated to 0 because entire complex is a neutral complex. Neutral coordination compound is neutral. So 26 minus oxidation number, it will come out to be plus 3. So oxidation number is minus 3 plus twice of 6. It will come out to be 35. This coordination compound is more stable. Although the effective atomic number is 35, even then this coordination compound is more stable as compared to this one. इफेक्टिव एटॉमिक नंबर को अगर हम देखते हैं तो हमको ऐसा लगेगा कि ये वाला कोऑर्डिनेशन कंपाउंड स्टेबल है, क्योंकि इसका इफेक्टिव एटॉमिक नंबर क्रिप्टन के एटॉमिक नंबर के इक्वल है और ये 35 है, कम है. लेकिन जब हम फैक्टर्स अफेक्टिंग स्टेबिलिटी ऑफ कॉम्प्लेक्स पढ़ेंगे तब हमको पता चलेगा कि this complex is more stable as compared to this one. So this is about the effective atomic number. जैसा कि मैंने बताया कि effective atomic number का जो use है वो हम stability को पता करने के लिए नहीं निकालते. फिर इफेक्टिव एटॉमिक नंबर का हम क्या यूज़ करते हैं, इसका क्या यूज़ होता है, पढ़ क्यों रहे हैं हम? इसका रीज़न यह है कि हम बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम्स में इफेक्टिव एटॉमिक नंबर के क्वेश्चंस देखते हैं. उसका कारण यह है कि इफेक्टिव एटॉमिक नंबर को पूछकर एक साथ बहुत सारे क्वेश्चंस का इंफॉर्मेशन स्टूडेंट से पूछा जाता है. जैसे कि इफेक्टिव एटॉमिक नंबर अगर वो पूछता है तो एक साथ बहुत सारी क्वेश्चंस के बारे में वो पूछ रहा है. जैसे कि क्या उसको एटॉमिक नंबर उस एलिमेंट का पता है, डज ही नोज अबाउट द कैलकुलेशन ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ सेंट्रल मेटल एटम, हैज ही एवर हर्ड अबाउट द कोऑर्डिनेशन नंबर, does he know about the classification of ligands on the basis of the donor site, on the basis of donor site ki kitne coordinate bond bana raha hai wo central metal atom se, iske basis par kya uska coordination number hona chahiye. To ye sari information एक एग्ज़ाम्स में इसीलिए पूछी जाती हैं इफेक्टिव एटॉमिक नंबर. ये सारे क्वेश्चंस का आंसर इफेक्टिव एटॉमिक नंबर देते समय पूछ ली जाती हैं. और इसमें ये भी पता कर लिया जाता है कि क्या बच्चे को कैलकुलेशन ठीक से आती भी है या नहीं. हैज ही एवर हर्ड अबाउट द इफेक्टिव एटॉमिक नंबर, डज ही नो अबाउट द फॉर्मूला ऑफ फाइंडिंग द इफेक्टिव एटॉमिक नंबर. So this way all sorts of things can be asked at a single time. So let's find the effective atomic number of all these complexes. Copper ka effective atomic number equal to atomic number of copper 29 minus iska oxidation number is complex mein kya hua, जिसको हमें ऑक्सीडेशन नंबर निकालना होता है उसको एक्स मान लेते हैं, प्लस 4 टाइम्स ऑफ 0
अमोनिया एक न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है, इसका ऑक्सीडेशन नंबर 0 होता है, प्लस प्लस एक ये स्फीयर के बाहर एक काउंटर आयन है, तो इसके भी आप चार्ज जोड़ दीजिए, माइनस एसओ फोर में एसओ फोर टू नेगेटिव होता है, प्लस टू टाइम्स ऑफ माइनस वन, सॉरी प्लस माइनस टू, सल्फर का माइनस टू होता है, और इसको हम इक्वेट कर देंगे ज़ीरो से, क्योंकि पूरा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड न्यूट्रल है, इसलिए इक्वेट करेंगे हम ज़ीरो से, तो वैल्यू आ जाएगी प्लस टू, एक्स की वैल्यू प्लस टू, मीन्स ऑक्सीडेशन नंबर इज टू, प्लस टू टाइम्स ऑफ कोऑर्डिनेशन नंबर, आपको देख रहा है कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है, फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे एट, 27 प्लस 8 हो जाता है 35। निकल ये वाले कॉम्प्लेक्स को निकालेंगे, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर इक्वल टू, निकल का एटॉमिक नंबर 28 माइनस, निकल का ऑक्सीडेशन नंबर हम जानते हैं कि कार्बोनिल एक न्यूट्रल लिगेंड है, न्यूट्रल मोनोलेंडियन लिगेंड, और इसीलिए इसका ऑक्सीडेशन नंबर 0 होता है, x will be equal to 0, so we'll keep it 0 here, oxidation number will be 0 minus, sorry plus 4 times of, sorry 2 times of 4 equal to 28 plus 8 36, ये वाली कॉम्प्लेक्स में देखते हैं, यहाँ पर पोटेशियम है K2, तो 2 टाइम्स ऑफ प्लस 1, क्योंकि K का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस 1 होता है, 2 टाइम्स ऑफ प्लस 1, 2 टाइम्स ऑफ प्लस 1, प्लस Ni का निकालना है, प्लस X कर देंगे, प्लस CN का माइनस 1 होता है, तो 4 टाइम्स ऑफ माइनस 1, इक्वेट करेंगे 0 से, तो माइनस 4 और प्लस 2 will be minus 2, x की वैल्यू प्लस 2, निकल का एटॉमिक नंबर 28 माइनस 2 प्लस, अब ये टेट्रा कोऑर्डिनेटेड कॉम्प्लेक्स है, तो कोऑर्डिनेशन नंबर इसका 4 है, सो 2 मल्टीप्लाई बाय 4 इट विल कम आउट टू बी 28 माइनस 2 गिव्स 26, 26 प्लस 8 34. In this condition compound, the atomic number of PT, you must know, it is 78. So let's find out effective atomic number is equals to 78 minus oxidation number. Oxidation number, देखिए K का oxidation number plus 1 होता है, तो 2 times of plus 1 plus PT का निकालना है, तो X रख देंगे, प्लस Cl 6, Cl का होता है ऑक्सीडेशन नंबर माइनस 1, तो 6 टाइम्स ऑफ माइनस 1, इक्वेट करेंगे 0 से, वैल्यू विल बी माइनस 4, मींस प्लस 4, X इक्वल्स टू प्लस 4, 78 माइनस ऑक्सीडेशन नंबर है 4, प्लस 2 टाइम्स ऑफ, ये हेक्सा कोऑर्डिनेटेड कॉम्प्लेक्स है, कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है, PL 6, 2 टाइम्स ऑफ 6, इट विल गिव यू वैल्यू टोटल 74 प्लस 12 मींस 86, 86 इज द एटॉमिक नंबर ऑफ रेडॉन, सो इट इज, इट हैज गॉट कॉन्फिगरेशन इक्वल टू दैट ऑफ रेडॉन, दिस 36 इज क्रिप्टॉन, another condition compound cobalt, cobalt has got atomic number 27, atomic number is 27 minus oxidation number, oxidation number methyl, methyl का oxidation number 0 होता है, तो हम यहाँ लिखेंगे cobalt का निकालना है, x वर्ल्ड का निकालना है, तो x प्लस 6 टाइम्स ऑफ 0, 6 टाइम्स ऑफ 0
प्लस काउंटर आयन के चार्ज को भी आप एडअप कर देंगे, थ्री टाइम्स ऑफ Cl का होता है माइनस वन, तो थ्री टाइम्स ऑफ माइनस वन, तो टोटल वैल्यू आएगी वो x की प्लस वैल्यू प्लस x आएगी, इक्वेट करेंगे जीरो से तो x की वैल्यू आएगी प्लस थ्री, ऑक्सीडेशन नंबर इज थ्री प्लस टू टाइम्स ऑफ, ये हेक्सा कोऑर्डिनेटेड है, टू टाइम्स ऑफ सिक्स, सो द वैल्यू विल बी 24 प्लस 12 यस इक्वल टू 36, दैट ऑफ इक्वल टू क्रिप्टोन। अनदर पोटेंशियल कंपाउंड ऑफ पैलेडियम, सो द एटॉमिक नंबर ऑफ पैलेडियम इज 46 माइनस, ऑक्सीडेशन नंबर निकालेंगे K2 है, यानी कि 2 टाइम्स ऑफ प्लस 1 प्लस पैलेडियम का x मान ले, प्लस Cl4 है, Cl का माइनस 1 होता है, तो 4 टाइम्स ऑफ माइनस 1, इक्वेट करेंगे इस 0 से, टोटल वैल्यू जो आएगी वो आएगी प्लस 2, सो ऑक्सीडेशन नंबर इज 2 प्लस 2 टाइम्स ऑफ, देखिए टेट्रा कोऑर्डिनेट कॉम्प्लेक्स है Cl4 है, कोऑर्डिनेशन नंबर इज 4, 2 टाइम्स ऑफ 4, 44 प्लस 12 इज 56, यस इट इज 56।56 minus 44 plus 8. So 46 minus 2 is 44, 44 and 8 is 52. एंड नेक्स्ट कॉम्प्लेक्स इज दैट ऑफ क्रोमियम, क्रोमियम का देखिए, क्रोमियम का एटॉमिक नंबर 24, इसका ऑक्सीडेशन नंबर देखिए 3 टाइम्स ऑफ प्लस 1, पोटेशियम का प्लस 1 होता है, 3 टाइम्स ऑफ प्लस 1 प्लस, क्रोमियम का निकालना है तो उसकी जगह x रख दीजिए, प्लस C2O4 यानी कि ऑक्सिलेट आयन है, ऑक्सिलेट आयन होल थ्राइस लिखा हुआ है, C2O4 का होल थ्राइस, यानी कि 3 टाइम्स ऑफ माइनस 2 इक्वल टू 0, क्योंकि ऑक्सिलेट का ऑक्सीडेशन नंबर माइनस 2, सो द वैल्यू विल बी x इज इक्वल्स टू प्लस 3, ऑक्सीडेशन नंबर 3 है, प्लस ये जो कॉम्प्लेक्स है आप बता सकते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है, ऑक्सिलेट का होल थ्राइस दिया हुआ, ऑक्सिलेट, ऑक्सिलेट इज अ, यस इट इज अ बायो, यस इट इज अ बाइडेंटेड लिगेंड, सो 3 टाइम्स ऑफ माइनस 2 इज द चार्ज, टोटल चार्ज, एंड 3 टाइम्स ऑफ 2 ईच ऑक्सिलेट विल कंट्रीब्यूट टू कोऑर्डिनेशन नंबर, सो 3 विल कंट्रीब्यूट कोऑर्डिनेशन नंबर इक्वल टू 6, इट इज अ हेक्सा कोऑर्डिनेटेड कॉम्प्लेक्स, सो 2 टाइम्स ऑफ 6 नेट वैल्यू विल बी 21 प्लस 12 34। अनदर कॉम्प्लेक्स इज दैट ऑफ आयरन, आयरन में आप देखिए आयरन एटॉमिक नंबर इज 26 प्लस
इसका कोऑर्डिनेशन नंबर निकालने के लिए थ्री टाइम्स ऑफ प्लस वन, थ्री टाइम्स ऑफ प्लस वन प्लस आर एन का निकालना है तो एक्स रख देंगे प्लस ऑक्सिलेट आयन है इस बार ऑक्सिलेट का थ्री टाइम्स ऑफ माइनस टू फिर से जैसे पहले वाले कॉम्प्लेक्स में था इक्वेट करेंगे जीरो से सिक्स माइनस थ्री मीन्स एक्स वैल्यू इज प्लस थ्री तो ऑक्सीडेशन नंबर इज थ्री प्लस टू टाइम्स ऑफ कोऑर्डिनेशन नंबर अभी बताया था मैंने ऑक्सिलेट का कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स टू टाइम्स ऑफ सिक्स तो वैल्यू आ जाएगी आई एम सॉरी माइनस साइन आएगा और 23 प्लस 12 35 नाउ अनदर कॉम्प्लेक्स इज दैट ऑफ मरकरी मरकरी का एटॉमिक नंबर 80 होता है 80 तो हम वैल्यू निकालेंगे 80 माइनस उसका एटॉमिक नंबर K2 लिखा है तो यानी कि 2 टाइम्स ऑफ प्लस 1 प्लस Hg का निकालना है x रख देंगे I 4 लिखा हुआ है तो 4 टाइम्स ऑफ माइनस 1 I का माइनस 1 होता है इक्वेट करेंगे 0 से x की वैल्यू आएगी माइनस 4 एंड प्लस 2 इज प्लस 2 इट विल इट्स वैल्यू विल बी इक्वल टू प्लस 2 सेशन नंबर 2 आया प्लस टू टाइम्स ऑफ आई फोर है टेट्रा कोऑर्डिनेटेड कॉम्प्लेक्स टोटल वैल्यू आएगी 78 प्लस 8 इट्स वैल्यू विल बी 86 है रेडॉन का नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन एटॉमिक नंबर के इक्वल एंड लास्ट कॉम्प्लेक्स इज दैट ऑफ सिल्वर सिल्वर का एटॉमिक नंबर होता है 47 माइनस ऑक्सीडेशन नंबर एक्स का निकालना है तो एक्स प्लस टू टाइम्स ऑफ अमोनिया का जीरो होता है टू टाइम्स ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर जीरो टू टाइम्स ऑफ जीरो प्लस काउंटर आयन के चार्ज को भी एडअप कर दीजिए सीएल का माइनस वन चार्ज होता है सो वन टाइम ऑफ माइनस वन इक्वल टू जीरो सो नेट वैल्यू विल बी इक्वल टू प्लस वन ऑक्सीडेशन नंबर विल बी प्लस वन मीन्स एंड टू टाइम्स ऑफ देखिए कोऑर्डिनेशन नंबर हमको एजी ने थ्री होल्ड ट्वाइस है यानी कि कोऑर्डिनेशन नंबर टू है So the net value will be equal to 46 plus 4 is 50.